हेलो गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो आप सब कैसे हैं? हमारे पास आ चुका है गाड़ी। आज हम आपको लोडिंग करके दिखाएंगे। तो गाड़ी देख सकते हैं, ये रहा हमारा गाड़ी KS भाई। और मैं आपको लोडिंग करके दिखाऊंगा कैसे लोडिंग किया जाता है। तो चलो मिलते हैं आगे। तो ये देखिए, ये गाड़ी हमको लोडिंग करना है। लोडिंग कैसे किया जाता है दोस्तों, वो आप देख सकते हैं वीडियो में। और ये गाड़ी के बारे में तो आपको सभी को पता है। ये देखिए, तो चलो लोडिंग करके आपको बता रहे हैं तो लोडिंग कैसे किया जाता है। चलो वीडियो चालू करते हैं अब।